ये है मोस्ट स्पाइसीस्ट मैगी और आज जिसको मैं पूरी ख़त्म करने वाला हूँ क्योंकि मेरे को एक सब्सक्राइबर ने कमेंट में चैलेंज दिया था। और देखते हैं मैं इस मैगी को ख़त्म कर पाता हूँ या नहीं। आगे ये बहुत ज़्यादा स्पाइसीस्ट है, हम इसमें थोड़ी और मिर्ची डालेंगे। तो हमारा चैलेंज शुरू होता है। अब देखते हैं मैं कितना टाइम लगाता हूँ और क्या हालत ख़राब होती है मेरी। मैंने अपना चैलेंज पूरा खत्म कर दिया और मैगी खा लिया। हालत मेरी ख़राब हो चुकी है। सब्सक्राइब करो और कमेंट में बताओ मेरे को अगला क्या करना चाहिए। और आप भी कमेंट करो, मैं आपके चैलेंज अगली वीडियो में ज़रूर करूँगा।